स्टार्ट स्टार्ट बॉल दे पकड़ इजी रोनी निकाल ले यहाँ से, यहाँ लगा ले। Bowling. ऊपर दे। क्या हुआ? शॉट चल इनका तो ऊपर मारेगा। 13 बॉलर ही है, टोटल 13 बॉलर है, बस हाफ हार्टेड शॉट कर बैट के पीछे नीचे बहुत गलत बॉल अपनी जगह जागा ध्यान दे ठीक है चलेगा। चला आ जा लग यहाँ पे लग गया बस पैसे और पास ठीक है चल पंकज भाई स्ट्रेट रोड पे ठीक है इजी आएगा ओपन परेश भाई पंकज ले इसको यहाँ पे पास में हाथ दे नहीं है पंकज भाई बहुत सही पंकज भाई हाँ ये सही है बॉलर बताओ चार कितनी स्कोर है? जितना 4 में हुआ है उतना 4 में चाहिए। जीजी के 2 प्रणय का 1 बॉलर बताओ अभिजीत का नहीं वो जीजी का अच्छा कौन बचे? हाँ वे योगेश है जरा चांदना जीजी के 2 इनके बच्चे ये बना 43-4 शॉट ऑर्डर है बरोबर है
गया बॉल हो गया बॉल पूरा ऐसा गया मेरे को लग के गया सर पे हाँ तो ऐसे करना था ना तुमने रात की दूसरी बार विकेट ली इसका मतलब पहले बैट गिरा दी थी मारना ठीक है सॉरी ओढू नको सॉरी लाइन मेरे लिए खींची गई थी यार ये डायरेक्ट नो बॉल सचिन नो है भाई शाबाश नहीं है क्लियर नो है इतना एफर्ट क्यों कपिल स्पीड देखा ये बॉल पे भी चलेगा फ्री बॉल इधर मार सकते हीरो तो अपना गेम खेलो अरे अपन को तो सही खेल रहा है वो अरे ओ ये जीतना चाहिए बताया मैंने हम क्रिकेट ही बताया मैंने ये लोग पॉलिटिक्स खेल रहे हैं अपन क्रिकेट ही खेल रहे ये कौन पॉलिटिक्स खेल रहा है हरामी हैं देखो अपने दो प्लेयर इधर एक उधर एक इधर तो पॉलिटिक्स कौन खेल रहा है सोचो 3 में 24 ये उसको भी बता ये तूने सिखाया ना सच बोल क्या सच बता लास्ट टाइम का तू ही बोला था फ्रीट आहे शॉट चालेल फ्रीट होता चालेल चालतंय बारह में 10 10 रन चाहिए ये पावर प्ले पहला बॉल फ्रीट है
ए जीजी Yes! Freed bully. Yes! ये वार्निंग दिया हाँ वार्निंग दिया चार पाले बस एक नंबर वेट पार्टी की चाहिए हम जीत गए मस्त रे छह मारो आराम से आगे के 6 मारो आगे रुको दीदी वाइट चाहिए वाइट में डालता ना वाइट डालना लिया ना भाई 2 ही तो प्लेयर से पीछे मैंडेटरी है चलो और लेना एक बार हाँ ले लो